तो आज छत पर आकर देखता हूँ तो मौसम काफ़ी ख़राब था और हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी, पर हम क्या कर सकते हैं, हमें तो इस बारिश में ही अपनी कबूतरों को खोलना है। मैं अपनी सारी कबूतरों को फटाफट से खोल देता हूँ। फिर मैं आ जाता हूँ कबूतरों के लॉफ्ट में। कबूतरों के लॉफ्ट में आकर देखता हूँ कि हम जो अपनी कबूतर के नीचे 3 अंडा रखे थे वो अंडा ख़राब हो गया था। फिर मैं उस अंडे को लेकर आ जाता हूँ बाहर, और इस अंडे का हमें कोई काम नहीं, तो इस अंडे को मैं लेकर आ जाता हूँ फेंकने के लिए। फिर मैं इस अंडे को फेंक देता हूँ। फिर मैं देखता हूँ कि हमारी सारी कबूतर तो बारिश में नहा रही थी। फिर मैं अपनी कबूतरों को डाल देता हूँ दाना। हमारी सारी कबूतर दाना मज़े से खाने लगती हैं। तो इसी के साथ आज की वीडियो भी ख़त्म करते हैं। अगर